अदरक में एंटी माइक्रोबियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं, जो सूखी खांसी को दूर करने में असरदार है। आप अदरक का सेवन उसे कूटकर उसमें एक चुटकी नमक मिलाकर कर सकते हैं। अदरक और नमक को 5 मिनट तक मुंह में रखें और फिर कुल्ला कर ले। आपको सूखी खांसी से राहत मिलेगी। काली मिरी के साथ शहद का सेवन करने से भी सूखी खांसी से आराम मिलता है। 4-5 काली मिरी पीसकर उसमें शहद मिलाएं और उसका सेवन करें।